रिलैक्स करो अभी, दोनों तरफ देखो अभी कैसा लग रहा है ये बताओ मुझे पहले। नेक कैसी लग रही है दोनों तरफ? ये देखो दर्द है नहीं, आराम है बस। आराम है, दर्द कम हो गया जी पहले तो आप हाथ लगा रहे थे, दर्द था। सांस लेंगे नहीं, छोड़ेंगे। रिलैक्स, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। देखो अब मैंने आप देख के डर रही थी, आप मेरी गर्दन के बाद ही। रिलैक्स करो अभी, दोनों तरफ देखो अभी कैसा लग रहा है ये बताओ मुझे पहले। नेक कैसी लग रही है दोनों तरफ? ये देखो दर्द है नहीं, आराम है बस। आराम है, दर्द कम हो गया जी पहले तो आप हाथ लगा रहे थे, दर्द था। अभी नहीं है। ये हाथ में कैसा लग रहा है? यहाँ पे नहीं हो रहा, पर ये थोड़ा सा, ये थोड़ा वो जो सुना सा रहता है। उसकी इंटेंसिटी बढ़ी है या कम हुई है? नहीं, कम तो हुई है। कम